नमस्ते दोस्तों, मैं हूं अंपावती आरके मीडिया से। मैं आज बच्चों के लिए काफ जम जाता है ना, छोटे बच्चों के लिए, इसके लिए एक अनोखी नुस्खा लेके आई हूँ, होम रेमेडी। ये अजवाइन के पत्ते, इस पत्ते को आप देख रहे हैं, अजवाइन बोले तो आपको किचन में मिलने वाला अजवाइन नहीं है। हम किचन में यूज़ करते हैं उसका अजवाइन नहीं है ये। इसका नाम ही पड़ा है अजवाइन, क्योंकि इसका टेस्ट है ना अजवाइन के जैसे रहता है, इसलिए उसका नाम अजवाइन पड़ा है। ये तो मोटा पत्ता रहता है ये तो, और जूसी भी रहेगा। इसके लिए क्या करना चाहिए आपको, एक पत्ता, जो छोटे बच्चे होते हैं 1 साल 1.5 ईयर 2 इयर्स के लिए बच्चों के लिए, एक पत्ता धोकर उसको खाने के लिए आदत कर दीजिए। अगर बच्चा नहीं खाता हो तब तो इस 3-4 पत्तों को पैन में फ्राई करके मिक्सी में डाल दीजिए और उसका जूस निकाल के बच्चों को पिला दीजिए। इसको पिलाने दे से बच्चा काफ को उल्टी कर देगा। जो कुछ भी काफ भरा रहता है लंग्स में, सभी को उल्टी कर देता है, नहीं तो टट्टी में आ जाता है काफ नहीं रहेगा तो बच्चा स्वस्थ रहता है और एक्टिव भी रहता है। ये करना चाहिए आपको। और एक ये ना, ये तो कहीं भी आप उगा सकते हैं, सिर्फ एक कांटा उगाए तो आपका प्लांट में आ जाता है। सिर्फ एक पॉट में ये ना लगा देने से 2 महीने के अंदर पूरा प्लांट आ जाता है इस तरह। और है ना, ये अजवाइन का पत्ता गैस्ट्रिक के लिए भी बहुत ही बढ़िया लाभदायक मानी जाता है। ये 3-4 पत्तियों को धोकर वैसे ही मुंह से खा लेना चाहिए, चबा के खा के उसका रस को पी लेना चाहिए। खाली पेट पीते रहते हैं तो गैस्ट्रिक पूरा का पूरा कम हो जाएगा। और इस वीडियो को वॉच करने के लिए थैंक यू। मेरा वीडियो को शेयर करते रहिए, सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।